हे फॉलोअर्स, ये मैं क्या बोल रहा हूँ। हे गाइस, वेलकम टू माय वीडियो। मैं हूँ आपका दोस्त हर्षित और आज हम ग्रैनी चैप्टर 2 का इजी मोड खेलने वाले हैं। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ इस चीज़ के लिए। मैंने इसका सारी चीज़ें देख ली हैं, मेरे को पता है कि मेरे को अब कैसे करना है सब कुछ, तो मैं बिल्कुल रेडी हूँ। तो लेट्स गो। वो भी मैं पढ़ चुका हूँ, सब कुछ पता चल गया है मुझे अब, तो शायद मैं अब अच्छा खेल पाऊँ। तो लेट्स गो गाइस। डे वन। मैं एक्चुअली बिल्कुल साइलेंट रहूँगा पहले बीच में, क्योंकि मैं बिल्कुल चुप रह के गेम पे फोकस करूँगा बस। सो शायद ये सही रहेगा। लेट्स गो। नीचे ग्लास फ्यूज है। जल्दी जल्दी। चल देखते हैं कौन आएगा। ग्रैनी गई, अब ग्रैंडपा की बारी। ग्रैंडपा, अब ये ना हो कि ग्रैंडपा पहले से अंदर हो। निकल गई वो बाहर। गई ग्रैनी। दोबारा करा है। अब टेस्ट करते हैं कि कोई आता है कि नहीं। यार दोनों एक ही बारी में क्यों नहीं आते हैं। ग्रैनी, वेयर इज आवर ग्रैंडपा। ग्रैनी बांध के रखा है तूने ग्रैंडपा को। चलो ग्रैंडपा भी आ गया। चल या तो चुप रहेगा दादी जनामी। तेरी हंगरी की तैसी तैसी डाला। दादी आती होगी। यहाँ चेक कर क्या क्या है। अरे दादा, उड़ गया दादा। चलो पहले की दे। उड़ा दिया बिल्कुल ही, पेट पे मारी गोली। बहुत अच्छा खेल रहा हूँ मैं। चलिए इसे करिए। चलिए हटाइए।
अब जल्दी से वो लाइए, क्या लाइए? गोली। दिस इज आर शॉटगन बेबी। वो लॉक नहीं चाहिए। पीस ऑफ पिक्चर, हेलीकॉप्टर की, बहुत बढ़िया, सही सामान दे रहे हैं। चल ऊपर चल। बोट की, चलिए। बोट का स्टीयरिंग व्हील, बोट का सामान मिल रहा है। वाला डक्ट टेप, मुझे लगा ही था इसमें ऐसे ही कुछ होगा। बिल्कुल डरा दिया भाई, सारी गोलियां ला देता हूँ मैं ग्रैनी पे, तो पागल ही हूँ। अब लानी पड़ेगी बुलेट मुझे। हाँ, मेरा पूरा कंसंट्रेशन गेम पे चल रहा है इस समय। मेरे पास ग्लास फ्यूज़ है, हेलीकॉप्टर की है, और क्या है मेरे पास, और डक टेप है ऊपर तो, और गैसोलीन भी है यार। मैं तो पूरा स्केप कर सकता हूँ। फोटोग्राफ भी है। पहले शॉटगन उठा दो, ऐसी की तैसी। चलो अब मैं चौड़ में घूमूँगा। हाँ भाई, कौन है भाई, मुझसे कौन पंगे ले रहा है? तुम्हारे गोली भरूं? मुझे पूरा तैयार रहना है।
कहीं पे गोलियां नहीं पड़ी हैं। अब बुलेट्स कहाँ से लाऊं मैं? ऐसे भी बुलेट्स तो थी ही नहीं, बुलेट्स ही नहीं है। मैं भी तो दोनों गोलियां चला देता हूँ। अबे यार, अब बुलेट्स नहीं है मेरे पास, अब मैं क्या करूँ भाई? अरे नीचे बुलेट्स हैं। मुझे सबसे पहले यही करना चाहिए। हाँ ये थी ना बुलेट्स। अब बस यहाँ छुप जा, ये दोनों जाएंगे तो अपनी पहले गन उठाएगा, उसके बाद वहाँ जाएगा, यहाँ नीचे वापस आएगा बुलेट्स लेने, फिर दोनों को उड़ाएगा। उसके बाद देखो पकड़ लिया था आदम ने यार। अब आ जाओ भाई। चल दोनों को मर जाओ, मर जाओ दोनों। यहाँ से क्रोबार ले। आ जाओ भाई। सेव की भाई, हमें को पैडलॉक की भी मिल जाएगी। मेरे को, मैं बोट एस्केप करूँगा भाई।
नहीं भाई, हेलीकॉप्टर करेंगे आज, एपिक चीज़ करेंगे सबसे पहले ही, आते ही ग्रानी में एपिक चीज़ करेंगे और मरना नहीं है बस। पैडलॉक की कोई नहीं है। हम अपने पहले फ़ोटोग्राफ ले जाएं और अब इस फोटोग्राफ को यहाँ लगा दे। मैं एक्चुअली खुश भी हो रहा हूँ कि मैं कर रहा हूँ और मैं डरा भी हुआ हूँ। ओ सेट यार दादा, ओ भाई बचाऊं मैं कैसा, कितना गंदा बचाऊं मैं। भाई साहब तोता बिल्कुल सामने है और स्टन गन से उड़ा दिया। चलिए चलते हैं गाइस, इस फोटो को लेके और इसे लगा देते हैं। अब लास्ट फ़ोटो का पंगा है, नहीं लास्ट फ़ोटो भी शायद मुझे पता है, स्पाइडर के वहाँ पे है शायद। इसे लगा, नहीं तो था, जल्दी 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 नीचे चल, सीधा नीचे। सन गन तो हमेशा हाथ में रखनी है मेरे को, मेरी शॉर्ट गन की सारी गोलियां वेस्ट कर दी मैंने। नहीं फ़ोटो यहाँ नहीं है, यहाँ भी नहीं पड़ी है फ़ोटो। आई थिंक, शायद मुझे पता है। हाँ अब मुझे मेरी स्टन गन दोबारा लानी पड़ेगी क्योंकि स्टन गन की ज़रूरत है आगे। ग्लास फ्यूज़ नीचे पड़ा है फ्रेंड्स, हम शायद ये कर सकते हैं। भागो और भाग के सीधा चढ़ जाओ। बढ़िया खेल गया। अभी बेटा पूरी गेम ख़त्म नहीं है इसलिए बढ़िया खेल गया तो बोलूँ मत। मर गया तो फिर सारा बेटा करके हो जाएगा जितना कुछ किया है। एक यहाँ आएगा, मैंने सारी चीज़ें पता लगा ली थी गाइस, तो मुझे सब कुछ पता है। अब वहाँ ग्लास फ्यूज़ लगेगा, फिर गैसोलीन लाना है। पहले मैं जाके ग्लास फ्यूज़ ही ले आऊँ। बंद कर गेट पागल। नहीं थैंकफुली दादा यहाँ नहीं है।
जरा मुझे डर लग रहा है, मैं सबसे नीचे आया था। चलो और उसमें नीचे जाके स्टन गन भी लानी पड़ेगी। काश ही नीचे ना हो मैं बिना स्टन गन के और गैसोलीन भर दूँ, फिर उसके बाद मैं स्टन गन लाऊंगा। यार मैं तो डरा पड़ा हूँ, स्टन गन तो मैं बिल्कुल लाऊंगा। अब क्रॉस कर दादी प्लीज़, मेरे को अभी अभी हाइड एंड सीक नहीं खेलना है। इधर से चल। मर लिया भाई। इनसे कोई नहीं है तो बस जंगल लेके आते हैं सबसे पहले। मैं इन दोनों को मार दूँ। मार दे यार, बताओ क्यों। गैसोलीन लगा के आऊँगा, फिर यहाँ से लूँगा। नहीं, पहले सन गन लूँगा। मैं निकल भी नहीं पाता क्योंकि पता है मेरे पैर में कुछ फंस गया था और मैं निकल जैसे ही नहीं पा रहा था। अच्छा वो ग्रैनी भी यहीं मिल गई। चलो अब मैं स्टन गन को अंदर रख दूँगा। अपना एक डब्बा उठाते हैं और चलते हैं गैसोलीन भरने। उसके बाद डक्ट टेप तो ऊपर ही थी। यस, डक्ट टेप ऊपर है। गैसोलीन भरते हैं। अब बस मुझे नीचे जाके वो लानी पड़ेगी, वो हेलीकॉप्टर की। उसके बाद हम कर लेंगे एस्केप। और ये हो गया फुल। चलिए अब जल्दी से डक्ट टेप लेके इसे भी मैं बांध देता हूँ। टेप लो, अब हेलीकॉप्टर के पास चलो। मैं एक्चुअली मेरे पास बोट का भी सब कुछ सामान था तो मैं बोट का भी एस्केप कर सकता था, पर वही है ना, एपिक चीज़ें करने में मज़ा आता है। नीचे उतर, स्टन गन ले। नो बनी से यार। गाइस एस्केप होने वाला है, बस सिर्फ एक चाबी चाहिए, चाबी। और ये ले ली हमने चाबी। बस कोई हो ना सामने। खोल। चलो गाइस एस्केप होने वाला है, होने के वाला है, हो गया बस। और ये ठीक है। 3
2, 1. Helicopter escape, easy mode, Granny, Grandpa both. Granny chapter 2. Yeah. गाइस हमने कर दिया है एस्केप इजी मोड में। इजी मोड में हमने किया है एस्केप ग्रैनी ग्रैंडपा बोथ के साथ। मैं नॉर्मल मोड भी खेलूँगा। ओहो ग्रैनी ग्रैंडपा शौक हो रह गए। आपको क्या लगा था मैं नारी हूँ? नहीं, मैं हूँ एक प्रोफेशनल गेमर जो आपकी ऐसी तैसी कर देगा। हो हमने कर लिया एस्केप। हो बहुत डिफ़िकल्ट था ये, पर गाइस आपने खुद देखा मैंने डे 3 में ही एस्केप कर लिया, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। आई एम प्राउड ऑफ माई सेल्फ। और मैं इतना फोकस था गेम खेलने में कि मतलब मेरी आंखें बिल्कुल अंदर गड़ा रखी थी मैंने कि भाई एस्केप करना ही करना है, चाहे कोई भी एस्केप करना है, एस्केप करना है। और हमने सबसे एपिक एस्केप किया। सॉरी, यस। ओके गाइस, अब मुझे बताना आपको मेरा ये ग्रैनी चैप्टर 2 का इजी मोड एस्केप हेलीकॉप्टर एस्केप कैसा लगा। और आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। गुड बाय।